जय उत्तराखंड। वैसे मोड़े में आपका हार्दिक स्वागत है। आज उत्तराखंड के पहाड़ी जिले से खबरों को लेकर आपके सामने आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना महामारी है, पूरे विश्व इससे झेल रहा है। दिल्ली के अंदर भी ये आंकड़े बढ़ चुके हैं। आज की डेट में 6,412 आंकड़े आ चुके हैं। 199 लोग ठीक हुए हैं और 503 लोग की मौत हुई है। इस महामारी में हम आपसे चाहते हैं कि आप लोग अपना सही रहें, रहते रहें, हाथ धोते रहें, साफ सफाई रखें, क्वारंटाइन में रहें और अपने कार्यों में अपने घर तक सीमित रहें, बाहर ना जाएं। उत्तराखंड से खबर रुद्रप्रयाग से हमारे सहयोगी इस्तेमाल लगी कि जिला कार्यालय में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी के जिला कार्यालय में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी और सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर जिलाधिकारी मंगलेश गरियाल के साथ एक बैठक की, जिसमें कोरोना को लेकर किस तरह से जो बचाव किया जा सकता है और कैसे इसमें आगे कोरोना से महामारी से हम बच सकते हैं, इसे लेकर आज एक मीटिंग हुई। अगली खबर भी रुद्रप्रयाग से हमारे सहयोगी सत्यपाल जी की विकासखंड जखोली के क्षेत्र पंचायत प्रदीप थपलियाल ने 40 संसदीय क्षेत्र पंचायत सदस्यों की ओर से जिला अधिकारी मंगलेश गरियाल को राज्य वित्त से प्राप्त 6 लाख रुपए कोरोना के रोकथाम के लिए प्रस्ताव भेजा है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान गठन के बाद से राज्य वित्त जो राशि आई है वह खर्च नहीं हो पाई है, इसलिए इस राशि को क्यों ना हम लोग कोरोना के महामारी के इस समय में उसमें खर्च किए, जिसमें सैनिटाइजर हो, जिसमें आप छिड़काव कर सकते हैं। और इसके लिए उन्होंने मास्क वगैरह पर भी से खर्च करने का प्रस्ताव भेजा है, जिसमें उपाध्यक्ष सुमन कंडारी और समाजसेवी लोकेश शुक्ला आदि शामिल रहे। खबर रुद्रप्रयाग से ही हमारे सत्यपाल निगी जी की नंदा देवी महिला किसान स्वयं सहायता समूह खुली करके इस टाइम कोरोना महामारी में लोगों की मदद कर रही है। जैसे कि आप सब जानते हैं, कोरोना महामारी में बाजारों में सामान नहीं है या बहुत महंगा हो चुका है, परंतु इन महिलाओं का जो 17 ग्रामीण महिलाओं का जो समूह है, इन्होंने एक अलग ही चीज़ ठानी कि लोग बाजार जा रहे हैं, महंगी महंगी सब्जियां ला रहे हैं, तो क्यों ना हम अपने खेतों में कुछ करें। इन्होंने एक नई पहल की, अपने खेतों में मटर और कई तरह की सब्जियाँ इन्होंने उगाई और उसके बाद खुद तो खा ही रहे हैं, अपने परिवार के लिए पाल रहे हैं, लेकिन इन लोगों को भी आप दे रहे हैं, इन लोगों को इन्होंने बेच रहे हैं। उन्होंने कहा है कि क्यों हम मार्केट से लेते, जब हमारे पास इतनी क्षमता है। तो इन लोगों ने एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल किया कि जहाँ मटर 60 से 70 रुपये किलो मार्केट में आ रहा है, वहीं यह महिलाएं अपने खेतों से पैदा हुई इस मटर को 40 से 45 रुपये किलो बेच रही हैं। कितना मार्जिन है देखिए इसमें, और एक बहुत अच्छी की एक रोजगार का भी साधन पैदा हो रहा है। रुद्रप्रयाग की महिला मंगल दल सीली की धनेशी देवी व नारी संस्था की अध्यक्ष गीता देवी ने 5,000 रुपये पीएम केयर फंड में उन्होंने जमा किए हैं। इन महिलाओं ने बहुत ही अच्छा काम किया है। इन्होंने पहले भी इस तरह के गाँव में सहायता की है और इस वक्त इनको पता है कि कोरोना की जैसी महामारी में ज़रूरत है इस वक्त देश को। तो इन दोनों महिलाओं ने 5,000 रुपये, जो गीता देवी और धनेशी देवी हैं, 5,000 रुपये पीएम खबर पोखरी से हमारे नीरज कंडाल जी की तरफ। सीमांचल चमोली के जनपद पौड़ी में कोरोना वायरस संक्रमण को बचाने के लिए वहाँ पर दिन रात काम चल रहा है, सैनिटाइजिंग हो रही है, जगह जगह चप्पे पे लॉकडाउन किया हुआ है, सीमाएं सील कर रखी है। वहाँ की बस स्टैंडों पे, वहाँ के अस्पतालों में, बैंकों में, हर जगह वहाँ सैनिटाइजर किया जा रहा है। आज वहाँ पर बहुत ही अच्छा देखने को मिला कि जो सैनिटाइज कर रहे थे, सफाई कर्मियों का, वहाँ के लोगों ने बहुत ही अच्छी तरह से उनका स्वागत किया। फूल मालाओं से हमने स्वागत किया। देखिए किस तरह से उनका स्वागत कर रहे हैं। खबर चमोली से ही कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मनीष खंडूरी जी, जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता है और आजकल कई तरह से काम कर रहे हैं, उन्होंने 75,000 मास्क विभिन्न क्षेत्रों में अपने कार्यकर्ताओं के द्वारा वितरण करवाए हैं, क्योंकि इस महामारी में मास्क मिल नहीं रहा पहाड़ों में। तो उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं के थ्रू 75,000 मास्क कई क्षेत्रों में भिजवाए हैं उन्होंने। और ये बहुत ही अच्छी पहल है कि इसमें मिलकर, चाहे हम किसी पार्टी से हो, इस महामारी में हम लोग। खबर हमारे कच्चीखाल ब्लॉक आज सतपुली में पूरे बाजार लॉकडाउन की वजह से बिल्कुल सुनसान है। लोग सुबह आते हैं, थोड़ा बहुत खरीदारी करके चले जाते हैं। आप देख सकते हैं पूरी मार्केट का जाएगा बिल्कुल सुनसान है। इक्का दुक्का यहाँ पे गाड़ियाँ हो सकती हैं, यहाँ पे दुकानें खुली हुई हैं। पहाड़ों के अंदर ये बहुत अच्छी बात है कि लोग लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं। इसी वजह से यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर आंकड़े नहीं बढ़ रहे हैं। लोग वीडियो बना। राणा जी, सतपुली में लॉकडाउन का पालन किस तरह से चल रहा है और कोरोना बीमारी पर नियंत्रण के लिए क्या क्या प्रयास किया जा रहा है नगर क्षेत्र सतपुली में? आप लगातार इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं।
धन्यवाद डांगी जी। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज स्वयं आप इतनी दूर से चल के यहाँ पहुँचे हैं, दुर्गम इलाके से। यहाँ का जो प्रशासन है चुस्त रूप में कार्य कर रहा है, चाहे वो तहसील प्रशासन हो, चाहे वो थाना सतपुली हो, या कोई भी अन्य विभाग, चाहे पोस्ट ऑफिस हो, स्टेट बैंक हो, जो भी ऐसे विभाग हैं, चाहे ट्रेजरी हो, सब मुस्तैद होकर काम कर रहे हैं। और यहाँ पर कोई दिक्कत लोगों को नहीं आ रही है, चाहे आने में जाने में। विधिवत रूप से समय से दुकान खुल रही हैं और समय से सतपुली बाज़ार बंद हो रहा है। लॉकडाउन है, सब लोग अपने घरों में हैं, इसी तरह से सरकारें वहाँ मदद कर रही हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी जो यहाँ पर एक विपदा आई है, जो परेशानी है, वो है दिहाड़ी मजदूरों की। ये आप देख सकते हैं, दिहाड़ी मजदूर बिल्कुल रोड पर हैं। इनके खाने पीने की व्यवस्था और रहने की व्यवस्था में बड़ी दिक्कत आ रही है। जमुना डांगी जी ने इनसे है बात की, तो हम प्रशासन से और शासन से जरूर चाहेंगे कि ऐसे लोगों की खाने की व्यवस्था भी की जाए, ताकि ये लोग भूखे ना मरें। क्योंकि राज्य सरकार कह रही है कि हम हर तरह से मदद करेंगे। देखिए आप हमारे सहयोगी। तो अभी फिलहाल कैसे चल रहा घर का खर्चा? अभी तो ऐसे ही चल रहा है, भगवान भगवान से उधार गाड़ के खाता हूँ, फिर जब ये बिकते हैं तब फिर उनको दे देता हूँ, बाकी फिर वैसे बैठ जाता हूँ। अभी इतने दिन में भी तुम पत्थर तोड़ रहे हो यहाँ पे, गर्मी का साज, जंगली जानवर का कोई डर नहीं? नहीं, डर तो कुछ नहीं है यहाँ। अच्छा, अब पता है ना आपको कि धारा 104 लगी है, आजकल लोग आ जाने से अपने घर में रहना है। हाँ ये तो है, लेकिन मेरी मजबूरी है, इसलिए मुझे यहाँ पर रहना पड़ा। सतपुली नगर पंचायत सतपुली के अस्थायी रूप से पर्यावरण सुपरवाइजर पद पर नियुक्त हर्षवर्धन गौड़ कोरोना महामारी की जंग को लड़ने में एक योद्धा का काम कर रहे हैं। हर्षवर्धन गौड़ सुबह 5 बजे से 10 बजे तक हाथों में डंडा लेकर नगर निगम की निगरानी का काम करने निकलते हैं और कोई भी व्यक्ति आवश्यक बाहर न निकले और नगर में कोरोना का प्रवेश न हो सके। सुबह 8 से 1 बजे तक आवश्यक वस्तुओं की दुकानें खुली रहती है, जिसमें गौड़ मुस्तैदी के साथ लोगों को सोशल डिस्टेंस का पालन करवाते हैं और सभी लोगों को मास्क लगाने में और सैनिटाइजर इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित करते हैं। दिन भर हर्षवर्धन गौड़ सफाई कर्मचारियों को लेकर नगर में सैनिटाइजर छिड़काव करने में मदद करते हैं और जरूरतमंद पड़ने पर स्वयं भी छिड़काव करते हैं। यह बहुत ही अच्छा एक सराहनीय कार्य कर रहे हैं। उनकी कार्यकुशलता को देखकर नगर पंचायत प्रशासन बहुत खुश है और नगरवासी, पुलिस प्रशासन उनकी सहायता करने से नहीं थक रहे हैं। हर्षवर्धन गौड़ कहते हैं कि मानव धर्म सर्वोपरि है। मेरे लिए इस संकट की घड़ी में यह कार्य नहीं करेंगे तो कौन करेगा। हमारी ये खबर देखिए निर्णय से हमें पेपर रावत जी की पूरी रिपोर्ट देखिए। आपकी लोग आज से उन जगहों में गए जहाँ पर क्वारंटाइन में लोग रह रहे हैं, क्योंकि जब ये लोग लॉकडाउन हुआ तो ये लोग गांव की तरफ गए, किसी तरह से पहुँचे और गांव में इन लोगों ने अपने आप को अलग रखा। कोई स्कूलों में है, कोई कहीं छन्नी में है, और वो गाँव से दूर है। परंतु 8 दिन होने के बावजूद आज तक इनका कोई मेडिकल जाँच नहीं हुई है कि कब तक वहाँ रहेंगे, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि हम अलग तो रह रहे हैं, लेकिन हमारी कोई जाँच तो होनी चाहिए। कहीं से इनकी बात हुई तो इनको बताया गया कि आप लोग जिला अस्पताल जाइए या जहाँ सुविधा है वहाँ जाइए। पर ये लोग कहते हैं कि हम जाएँ तो कैसे जाएँ, क्योंकि लॉकडाउन है, पूरी मार्केट बंद है, गाड़ी नहीं है, कोई कन्वेंस नहीं है, तो किस तरह से जाया जाए। तो प्रशासन से हम ये गुहार करेंगे कि इन लोगों का भी देखा जाए, जो लोग गाँव में क्वारंटाइन में रह रहे हैं। क्योंकि इनके पास ये है कि अगर हम 14 दिन तक क्वारंटाइन में रहते हैं तो हमें उसके बाद क्या करना चाहिए, क्योंकि गाँव वाले तो डरे हुए हैं, वहाँ कोई जाँच का सिस्टम नहीं है। तो किस तरह से, तो जो स्वास्थ्य अधिकारी हैं उनको यहाँ जाना चाहिए, इनकी जाँच करने की, और जांच करने के बाद अगर ये ठीक पाए जाते हैं तो ये अपने गाँव वालों के साथ मिलकर रह सकते हैं। 31 मार्च को आ गया था मैं यहाँ सर। अच्छा जी, 31 मार्च को। उसके बाद मेरे को प्रधान द्वारा सूचित किया गया कि आपको बाहर ही रहना है, तो मैं 1 तारीख से यहाँ बाहर ही हूँ। अच्छा, गांव से बाहर। तो आपको मिंटू ये बताइए, शासन प्रशासन से आपसे कोई मदद मिली यहाँ पे? शासन प्रशासन से सर अभी कोई मदद नहीं मिली फिलहाल। फोन आपने किया वहाँ पे? कॉल तो मैंने अभी कि किया, मैं यहाँ पे क्वारंटाइन हुआ हूँ, तो पंचायत मंत्री से बात हो रही है, उन्होंने कहा अभी पंचायत 10-12 दिन तक तो यहीं रहना ही है सर। चलो 14 दिन तक। तो आप क्या चाहते हैं कि कुछ हमारी मेडिकल जांच हो? सर मेडिकल जांच तो होनी चाहिए, जिस हिसाब से क्या पता हो आगे हो, जो लॉकडाउन आगे बढ़ाया जाए तो हम तब तक नहीं रह सकते, इसीलिए हमें। आप किस टाइम यहाँ पे क्वारंटाइन हुए थे? हम 29 तारीख को यहाँ पे क्वारंटाइन हो गए थे। अच्छा, 29 मार्च। कोई परेशानी आपको? परेशानी है कि यहाँ पे स्वास्थ्य विभाग से कोई भी टीम अभी ऐसी जांच भी लेने आई कि हम क्वारंटाइन हमें कराए क्यों है, आप पे बीमारी नहीं तो बिल्कुल, और जांच होनी चाहिए। जांच होनी चाहिए। अभी तक न प्रशासन शासन की तरफ से कोई यहाँ पे देखने के लिए नहीं आया। और मतलब आप जो जब आए दिल्ली से आए आप,
अपनी मदर से मिलके आए, मदर को लेके आए, और उस टाइम से आप क्वारंटाइन में ही हैं। उस टाइम पे क्वारंटाइन आ गया। तो ये बताइए कि आप कब हुए थे? आप 29 तारीख को 29 तारीख को हुए थे। आपको क्या परेशानी रही इस दौरान? शासन प्रशासन पहुंचा यहाँ पे? नहीं सर, यहाँ तो कोई भी नहीं आया। कोई मेडिकल टीम जांच? कोई नहीं आया चेक करने, कोई नहीं आया। हम तो ऋषिकेश से पैदल आए थे, 5 दिन में पहुंचे हम यहाँ। अच्छा, ऋषिकेश से 5 दिन में। तो और भी थे साथ के कोई। थोड़ा आपको भी पता था ना लॉकडाउन हो गया, कैसे? वहीं पे रहना था थोड़ा। अब हमारे पास ना पैसे ना, हम तो भूखा प्यासे पानी से गुजारा। कैसे गुजारा करते? अच्छा, जहाँ पे अंधेरा हो वहीं पे सो गए बस, भूखा प्यासे। लाइट की व्यवस्था है इसमें? दुकानें बंद थी वहाँ सब। लाइट की व्यवस्था खंडन है? लाइफ की व्यवस्था है, लाइफ की 5 दिन व्यवस्था में है। पहुंचे हम। और अल्मोड़ा के सड़क से चंदन सिंह नेगी जी, जो एक समाज कार्यकर्ता है, पिछली बार उन्होंने प्रधान का और जिले पंचायत का इलेक्शन लड़ा था, हार गए थे, उनकी फिर भी समाज सेवा का उनका अपना जुनून है। उन्होंने अपने सड़क के आसपास ससुबाड़ का जो एरिया है उसमें 40 लोगों को चिन्हित किया जो लोग गरीब थे, जिनके पास खाने पीने का राशन नहीं था। तो उन्होंने उन लोगों को राशन दिया, जिसमें 1 किलो दाल, 1 किलो चावल, 1 नमक का पैकेट, रिफाइंड हल्दी मिर्च जीरा था, उन्होंने पैकेट बनाए और जाकर उन गाँव को दिया। तो ये बहुत अच्छी पहल है हमारे पहाड़ों में कि जिन लोगों के पास साधन है, संसाधन हैं, पैसे हैं, तो ऐसे इस टाइम पे इन गरीब लोगों को जरूरत है आपकी और आपके सहयोग की। तो ऐसे लोगों को वैसे मोटर टिहरी गढ़वाल से जगवीर सिंह रावत जी की यह रिपोर्ट। टिहरी जिला पंचायत सदस्य सोना सजवान ने कोरोना महामारी के इस समय जिस तरह का संकट है उस संक्रमण से निपटने के लिए अपने 3 माह का वेतन और अन्य अधिकारी और कर्मचारियों के 1-1 दिन का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में जमा किया है। और इससे पहले भी सोना सजवान ने 10 लाख रुपये अपने जनपद में आपदा प्रबंधन विभाग और मुख्य चिकित्सा अधिकारी टिहरी गढ़वाल के को उपलब्ध करवाए थे। और वह अपने इस क्षेत्र में चूना, अपने इस क्षेत्र में सैनिटाइजर कराना, लोगों को उपकरण दिलाना, मास्क देना और कई तरह की चीज़ें भी वह वितरण कराती हैं और अपने क्षेत्र में कार्य कर रही हैं। तो सोना सजवान को भी हम वैसे मोदी की तरफ से रेड डंडा की जिला पंचायत सदस्य अनिता मुंडवाल ने नीरंडा ब्लॉक के आसपास अपने क्षेत्र में जिला क्षेत्र में लोगों को कोरोना से लेकर और अन्य जानकारियों से उन्हें जन जागरण किया, उन्हें समझाया लोगों को किस तरह से वह रहे। और उन्होंने पूरे मार्केट के अंदर पुलिसकर्मी हो, बैंक कर्मचारी हो, पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी हो, चिकित्सा अधिकारी हो, उन सबको मास्क वितरण किए और उन लोगों को सहयोग करने के लिए कहा कि सब उनका सहयोग करें और इनकी बातों को माने। प्रशासन ने जो कहा है उस पर अमल करें। उत्तराखंड के लोग जैसे आप जानते हैं कि दिल्ली एनसीआर में भी रहते हैं, कई जगह अपनी अपनी जगह काम कर रहे हैं। हमारी जो रेंडा विकास खंड से PN शर्मा जी हैं, साथ में VN शर्मा फूड कमिश्नर, यह लोग भी वासुदेव फाउंडेशन के तरफ से गरीब बेसहारा लोगों को दिल्ली NCR में आसपास झुग्गी झोंपड़े में जाकर खाना खिला रहे हैं। आज इन्होंने पेपर मार्केट और हनुमान मंदिर के आसपास के वार्डों में जाकर 500 लोगों को खाना खिलाया, जिसमें थानाध्यक्ष प्रेम सिंह नेगी, विजय नेगी आदि मौजूद रहे। और वासुदेव फाउंडेशन जिस तरह से अपने पहाड़ में काम कर रहा है, इस तरह से शहर में भी इस तरह के लोगों की मदद करना बहुत ही अच्छा काम है। आप यह देख सकते हैं कि आजकल जिस तरह से कोरोना का कहर है, लोग बहुत कुछ करने लगे हैं। जिस तरह से आप रुद्रप्रयाग में देख रहे हैं या कई जगह देख रहे हैं, लोग घरों में जाके काम करने लगे हैं। एक ये देखिए, हम लोग जो स्वयं गाँव में होते थे, हमारे यहाँ नाई नहीं होते थे या कई इस तरह के काम जो हम स्वयं करते थे, अब ये भी देखिए कितनी अच्छी खुशी की बात है कि लोग अपने आप एक दूसरे का नाई ना होने से या कोई ना होने से काम खुद कर रहे हैं। ये कला हमारे यहाँ पहले से थी, लेकिन हम लोगों ने यह छोड़ दी। लेकिन अब ये फिर शुरू की जा सकती है। हमारे यहाँ क्या नहीं हो सकता करना चाहो तो। ये थी आज की हमारी खबरें। आप देखते रहिए वॉइस ऑफ माउंटेन्स और हमारे अन्य खबरों को देखने के लिए जो बड़ी हमारी खबरें होती हैं, चित्रवादी बड़ी खबरें होती हैं, उनको हम शॉर्ट में नहीं दिखा सकते। उसके लिए हमारा वॉइस ऑफ माउंटेन चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अपना सही रहिए, सब परिवार सहित रहिए, साफ सफाई रखिए, हाथों को बार बार धोते रहिए, अपने घरों में रहिए, अपने घर के काम करते रहिए। और मैं यहाँ पे एक मैसेज साथ में देना चाहूँगा कि हम लोग वापस घरों को प्लान कर रहे हैं। इस टाइम बहुत अच्छा मौका, क्योंकि देखिए अभी जिस तरह से आंकड़े आ रहे हैं कि 2-2.5 हज़ार नौकरियाँ जो हैं हो सकती है कि मतलब वो थोड़ी संकट में जाएँ। तो हम लोग जिस तरह से वापस गए हैं तो गांव में क्यों ना अपने खेतों में थोड़ा काम करें, डिस्टेंस भी रहेगा, खेतों में काम भी करेंगे, हमारी एनर्जी भी बढ़ेगी और बीमारियों से बढ़ने की जो क्षमता हमारी कम हो गई है उससे वो भी बढ़ सकती है। लेकिन जिस तरह से आप देखेंगे आज की न्यूज़ में हम लोग दिखा रहे हैं कि महिलाएं अपने घरों में मटर और कई तरह के ऐसे उत्पादन कर रहे हैं, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। गाँव में हैं आप तो बंदरों को भी भगा सकते हैं। एक बहुत अच्छी मुहिम है इस चीज़ के लिए, और चकबंदी के लिए भी एक अभियान आप छेड़ सकते हैं।
क्योंकि जिस तरह से वहाँ पर सरकार योजनाएं बना रही है उस तरह से भी हम कर सकते हैं, और नहीं है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कि हम किस तरह से वहाँ योजनाएं तैयार करिए। वैसे मोटे हमेशा आपके साथ है, पहाड़ों की खबरों को देखने के लिए आप हमारा चैनल देखते रहिए। जय उत्तराखंड।